किचन में। आज स्पेशल म्यूजिकल नाइट है यादों की बहार। जितने एक्साइटेड है स्पेशली मुकेश बत्रा जी को सुनने के। तो मुकेश बत्रा जी तो वैसे बहुत प्रसिद्ध हैं, इज वेरी वेरी फेमस फॉर होम्योपैथी। बड़े बड़े इश्तहार आते हैं, बड़े बड़े लफ्ज़ों में इनके नाम आते हैं। मुझे नहीं पता था कि वो गाने भी गाते हैं। एक दो साल से ये इनविटेशन मेरे पास आ रहा था, मैं नहीं आ सकी। इस साल मुझे आज दो म्यूज़िकल प्रोग्राम्स पे जाना है, तो मैंने सोचा आज तो मैं कर ही लूँ, आज मैं उनको आकर सुनूँ। सो यस, आई एम वेरी मच लुकिंग फॉरवर्ड टू हिज सिंगिंग एंड ऑल्सो यादों की बहार है, तो मतलब थोड़े पुराने गाने होंगे और पुराने गाने तो सब आते ही हैं, तो मज़ा उनका और भी आता है। ओके मैम, यहाँ पर जो भी रेवेन्यू जो मनी कलेक्ट होगी वो एक इनिशिएटिव को जाने वाली है, सो एक नोबल कॉज को, तो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड आइडिया, व्हाई नॉट। अगर लोग आकर यहाँ पर थोड़ा सा चैरिटी करते हैं, एंड आई थिंक दैट्स द आइडिया बिहाइंड बत्रा जीज म्यूजिक प्रोग्राम टुडे, कि इट्स फॉर चैरिटी। आई मीन आई एम फुली विद हिम ऑन दिस, कि जब भी कोई अच्छा काम कर सको, कोई अच्छा कर्म कर सको, तो ज़रूर करो। ओके मैम, फाइनली आपके बहुत जल्द मूवी रिलीज होने वाली है, एक लड़की को देखा था ऐसा लगा, बहुत टाइम बाद अनिल कपूर जी के साथ देखने मिलेगा, मुझसे ज़्यादा आप खुश लग रहे हैं। बिकॉज मैम इतने टाइम बाद आप आ रहे हैं और एक्साइटमेंट तो बहुत, मुझे नहीं और बहुत जल्द है। तो मुझे इस बात की खुशी है कि फिल्म बहुत अच्छी है। मैंने उसकी कहानी जब सुनी तो एज अ फिल्म मुझे बड़ी अच्छी लगी। उसमें हर कोई चीज़ है जो हम फिल्म में ढूंढते हैं, एक सरप्राइजिंग कहानी, उसके बोलने का अंदाज़, उसमें मज़ा भी है, रोमांस भी है, इमोशन भी है, ड्रामा भी है, सरप्राइज भी है, एंड इट्स ब्यूटिफुली पैकेज्ड। सो आई एम वेरी मच लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। एंड मुझे क्या लगता है कि है विधु विनोद चोपड़ा जी की फिल्म। अगर आप उनका ट्रैक रिकॉर्ड देखें ना पिछले 10 सालों का, तो उन्होंने बेहतरीन फिल्में बनाई हैं। तो ये एक उम्मीद हम सब रख सकते हैं कि उनके प्रोडक्शन हाउस से आ रही है, तो इसमें कोई बात ज़रूर होगी। So ma'am, today is a special musical night of Yaadon ki Bahaar. So how excited are you, especially to listen Mukesh Batra? You know, I have had the privilege of listening to him in his own house
when he was playing and singing all the songs that I like. And after that, I wanted very much to come to the concert, but it just so happened I couldn't make it. Now I have made sure that I'm coming tonight, and I'm looking forward to it, because you know, he's such a special friend of mine, and he's so talented. Nobody knows, you know, people think of him as just Dr. Batra, homeopath. Yeah. But the man is so gifted. He's an artist. His photographs, his exhibitions, his singing, he's so aesthetic. I have unlimited admiration and affection for him. Okay, but apart from musical, and there is also one initiative caused from this. The amount they are going to generate from this show, they're going to donate to our widows from the widows women in our India. So what do you like to say about the initiative they've taken? But you know, I have to tell you, Dr. Batra is always doing work for charity. He's always helping people. He does so much free work. People don't even realize it. He's not after commerce or money. He really, his goal in life is to give and to help people. And he's doing that in every way he can. This is just one more charity. He does many, many, many more. And I know about them. Okay, ma'am, any special request or any song for Dr. Batra from your side? I don't know which one he's going to sing. I'll tell you some of my favorites. I love Kuch Na Kaho. I hope he sings that. And you don't know, I don't know. Let's see. I'll just wait. No, listen, I can't wait. Thank you. You. Pleasure talking. Thank to you. My pleasure. Thank you. What does she want? It shows you your future. Yeah, both of you corner, ma'am. Huh? Yeah, look here. One more. Thank you. Ma'am, you can take it. Good night, thank you. Yeah. May we have somebody from the Shepherd's Widows home, please? Yes. Yeah. May we have one of the young ladies to come forward? You know, this is really the real part of the show. So much. It was fabulous. Thank you very much. By the time they're coming up, can we just have a few words from comments about the event and something nice about them? Good evening, namaskar. I'm just so happy. It's the first time my friend Satash told me that Dr. Batra was having this occasion and, you know, was to be invited, and I'm just so thrilled to be here. I know it's the ninth time. I know it's for a wonderful, wonderful cause, and the cause is just so worthy. So that makes it special to start with. Of course, the absolute surprise packages, how fabulously you bring all this music to life, and you made us rock for a little bit on the stage. So thank you for that. Thank you for having me, and good luck and God bless. Thank you so much, Dr. Batra. Thank you. This
swooning and swaying all evening, and I really enjoyed every moment of listening to these songs. You know, music has such a strong impact, and it sort of pulls you into memories and thoughts, and I really enjoyed myself a lot. But I want to take this opportunity to also say, you know, there are very few people in the world, I think in the world, who are healers and givers, and who also have a huge aesthetic sense. And if you see his paintings, if you see his photographs, the frames are perfect. The lighting is perfect. And I get amazed every time that there is so much artistry as well in a profession which you normally just associate with hard facts and basics. So I am a great, great admirer of Batty. And he's a close friend of mine. I have huge affection for him. And I love the work he's doing in every field, and I'm always there to support him. Thank you so much. Medicine is the art of healing. A few words from your worship. Question. Namaskar. Good evening, everyone. And I'm a resident guest. And this is the 9th season. And it's so nice having big personalities of Bollywood, Zeenat ji, Guruji ji was there some time back. And all of you, of course, who make these evenings very memorable. Because you're such good audience, you appreciate music. And I really appreciate Dr. Batra's efforts. As I always say, he has nurtured all his hobbies. How many of us can do that and do that, with passion? I hail from a musical family. I used to learn classical music long time back. And my father-in-law was late Ravi. And he had composed music for almost 250 odd films. And my husband is also here, Ajay Sharma. Oh, you sang Ravi's song. And Mukesh ji has sung such lovely songs. And I would just like to render two lines of my father-in-law's song. आगे भी चले न तू पीछे भी जाने न तू जो भी है बस यही एक पल है आगे भी जाने न तू पीछे भी जो भी है बस यही है आगे भी जानी न तू I love this lyrics because we are like कल करे सो आज आज करे सो अब आज का ये जो पल है वो बहुत ही ज्यादा मायने रखता है और हमें इसे भूलना नहीं चाहिए इसे जीना चाहिए सो थैंक यू सो मच मुकेश जी Always encourage, whether it's Akshay, whether it's Pranav, and you know, him on stage today, the medleys, the songs, and everything for a good cause. That's what I love about music, that not only does it heal, but he makes sure that it reaches out to the right people. So thank you so much, and that's what Radio Nasha is all about. We play all the songs that you've sung today. Anmol is right here, Ada is right here, and we're all here supporting your music, supporting every cause, and we'll keep doing that. So thank you so much. It makes it very special. Yeah, thank you. May I request you, Zeenat, to please present this little check to representative from the world. Check of the logo, one of the ladies here. Shawls and the saris, Vaishya, could you please put a shawl on?
with all the warmth and love. With all the warmth and love. Thank you. Want to say something? Want to say something? I want to thank God for this happy occasion, and I want to talk to her, thanks Dr. Batra, for all his goodness to us and all his generosity. May God bless him abundantly and bless all his family members. On behalf of Shepherd Widows Home, I convey this message. Thank you. Wait a little bit and let's shake a leg, please. For sure, ma'am, you're looking very good. Thank you so much. Keep saying that. Okay, so क्या अंदर थोड़ा तो पहले अंदर जानना चाहिए अंदर का क्या माहौल था यादों की बारात कितना एंजॉय किया आपने ये जो नाम है बड़ा ही क्या कहते हैं उसे अप्रोप्रिएट नाम है यादों की बहार यादों की बारात से लेके यादों की बहार सचमुच डॉक्टर साहब तो बहार लाते हैं क्योंकि उनका जो चॉइस है गानों का वो हम सब का चॉइस है ऑडियंस का क्योंकि ये जो गाने हैं मैं तो खुद काफ़ी नॉस्टैल्जिक हो जाती हूँ सब हो जाते होंगे और यही गाने हैं जो हमारे दिमाग दिलो दिमाग में हमेशा छाए रहेंगे क्योंकि आजकल गाने आते हैं जाते हैं दो दिन के बाद हम उनको भूल जाते हैं लेकिन ये गाने हैं जो क्लासिक जैसे रह जाते हैं हमारे मेमोरी में और डॉक्टर साहब ने आज तक अपने सब डॉक्टर बत्रा ने सब जो अपने हॉबीज़ हैं उसको अच्छी तरह से उनको आगे बढ़ाया है कितने लोग हैं जो अपने हॉबीज़ को आगे बढ़ाते हैं अभी किसी का प्रोफेशन होता है अभी जैसे मेरा है एक्टिंग प्रोफेशन तो मैं इसमें काफ़ी बिज़ी रहती हूँ लेकिन मेरी हॉबी सिंगिंग भी है मेरी हॉबी डांसिंग भी है लेकिन जिस तरह से डॉक्टर साहब ने अपने हॉबीज़ को बढ़ाया है आगे तक ले चले हैं ऐसा मैं नहीं कर सकी अभी देखिए फ़ोटोग्राफी वो करते हैं वो पेंटिंग करते हैं उसका एग्जीबिशन रखते हैं तो काफ़ी लोगों को पता चलता है और ये जो अपना प्यार है पैशन है वो सबके साथ शेयर करते हैं और व्हेन वी शेयर अ पर्टिकुलर थिंग तो उसका आनंद हम और बढ़ाते हैं तो आई थिंक इट्स वेरी नाइस ये सिर्फ म्यूजिकल नाइट नहीं थी इसके अलावा एक इनिशियल कॉज भी था जो इसमें जो भी मनी जो जनरेट होगी जो होगी वो एक कॉज के लिए जाएगा विंडोज वुमेन के लिए यहाँ पर जो मुंबई और इंडिया में तो उसके बारे में क्या कहते हैं जो इनिशिएटिव लिया है शेफर्ड्स होम को वो सपोर्ट करते हैं और ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है ऐसा मैं मानती हूँ क्योंकि क्या होता है हम अकेले कुछ नहीं कर सकते लेकिन जब जॉइंट एफर्ट होता है तब हम सोसाइटी के लिए कुछ ना कुछ कर सकते हैं और ख़ास करके बूढ़ा तो हम सबको होना है लेकिन बुढ़ापे में सहारा होना चाहिए फैमिली का लेकिन जिनको नहीं है उनको समाज ने देखना चाहिए और डॉक्टर साहब एक नेक इंसान की तरह अपना वो फ़र्ज़ निभा रहे हैं और मुझे लगता है हर कोई अगर हर इंसान अगर इसी तरह अपना फ़र्ज़ निभाए तो मुझे लगता है समाज को बड़ी तादाद में इसकी मदद मिलेगी तो आई रियली कॉन्ग्रेचुलेट डॉक्टर बत्रा दैट ही इज़ सपोर्टिंग अ गुड कॉज सो दिस इज़ नॉट जस्ट म्यूज़िक बट इट्स विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी तो मैं उनका अभिनंदन करना चाहती हूँ ओके मैम आपकी तरफ से कोई एक स्पेशल फरमाइश थी क्योंकि बहुत जन ने अपने अपनी फरमाइश दी थी गाने के लिए आपकी भी तरफ से कोई फरमाइश थी उनके लिए मुझे पुकारता रहा हूँ मैं ये गाना सुनना था मोहम्मद रफ़ी का लेकिन पिछले साल शायद उन्होंने लिया था पुकारता रहा हूँ मैं गली गली बाहर की वो मुझे बड़ा पसंद है तो कोई बात नहीं 10th सीज़न होगा उसमें सुनूंगी और फरमाइश करूंगी ओके वैसे लास्ट क्वेश्चन बहुत से ऐसे लोग हैं जो एक्टर बने थे बहुत आपको फॉलो भी कर रहे हैं बट ऐसे और भी बहुत से जन वो प्रोडक्शन के थ्रू प्रोडक्शन में घुसना चाहते हैं बट ऐसे इंस्टीट्यूट नहीं है हमारे इंडिया में सो डू यू थिंक प्रोडक्शन के भी इंस्टीट्यूट होने चाहिए हाँ मेरे ख्याल से होने चाहिए क्योंकि एक्टिंग के तो काफ़ी इंस्टीट्यूट निकले हैं तो ये भी एक डिपार्टमेंट है प्रोडक्शन डायरेक्शन उसका भी निकलना चाहिए बट अगर है भी तो बहुत कॉस्टली तो थी थोड़े कम में भी होना चाहिए क्योंकि जो नॉर्मल है लोग उन्हें भी मौका मिले एडमिशन लेने क्योंकि जो इंस्टीट्यूट है वो बहुत बिल्कुल आम लोगों के लिए आसान होना चाहिए क्योंकि हर कोई अमीर फैमिली से तो आता नहीं तो मुझे लगता है रेट्स नॉमिनल होने चाहिए थैंक यू मैम एक फोटो एसोसिएशन विद मिस्टर पात्रा
My association, well, we've known him as family friends for years, and I just recently started doing homeopathy, so it's interesting. Yeah. Okay, ma'am, apart from music and it's also for the initial calls that they come from the Batra's company. So, what do you like to say about the initial calls they have taken? The cause that they have taken, I think, is a wonderful cause. Hamare mulk mein log dein, logon ko dein, to take care of other people, it's a very wonderful thing. Okay, ma'am, anyone favorite song you like to share from inside? You like the most? Yeah, I love the medley he did of all my songs. Of course, I was going to like that the most. Thank you. Thank you so much. Yeah. So first of all, big congratulations for the 9th year of Yaadon ki Bahaar. So how was the response? People have enjoyed a lot. How much you have enjoyed? Oh, I've enjoyed a lot. I just love making sure that everybody's happy, and I love to spread happiness. So मैं गाने के थ्रू मैं खुशी बांट रहा हूँ और अगर लोग खुश हैं तो मैं खुश हूँ। ओके सर, आपने अपना गानों का चुनाव कैसे किया? तो पहले तो ये जानना चाहिए कि पर्टिकुलर कोई आपका फेवरेट आपने पर्सनली रखा था कि ये मुझे गाना है। बिल्कुल नहीं, मैं चाहता हूँ कि जितने पुराने अच्छे सिंगर हैं और जो हम याद करते हैं, जो अभी नहीं हैं, तो मैं उनके गाने गाता हूँ। सो आई ओनली सिंग सिंगर्स हुए पास्ट अवे एंड हुए बीन द लेजेंड्स ड्यूरिंग दैट टाइम, और मैं चाहता हूँ कि उनकी जो लेगेसी है वो मैं आगे बढ़ाऊँ। सो आजकल जो है हमारे जो बच्चे हैं उनको रीमिक्स पता है, पर जो ओरिजिनल गाने हैं वो नहीं पता है, तो इसलिए मैं ओरिजिनल गाना गाता हूँ। और अभी पिछले 9 साल में मैंने एक भी गाना रिपीट नहीं किया है, तो मोर देन 125 सॉन्ग्स, ऑलमोस्ट 30-14 सॉन्ग्स एवरी ईयर एंड ऑलवेज न्यू सॉन्ग्स। सो मैं गाने अच्छी तरह से चुनता हूँ और मैं फिर देखता हूँ कि मेरी आवाज़ को कैसे सूट करेगी, और कई गानों के लिए मुझे बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है बिकॉज आई एम नॉट अ नेचुरल बॉर्न सिंगर, तो मैं मेहनत करता हूँ बहुत अपने गुरुजी के साथ। मुझे 1 साल लगता है ये प्रोग्राम सेट करने में, और जब भी मैं बॉम्बे में होता हूँ मैं रोज़ शाम को 1-1.5 घंटा गाता हूँ, एंड देन आई इम्प्रूव माई सेल्फ एंड आई सिलेक्ट सॉन्ग्स। बेसिकली मैं चाहता हूँ कि मैं हर सिंगर को सिंग करूँ, तो इसलिए मैं मन्ना डेव का, किशोर कुमार का, किशोर जी का, मुकेश का, मोहम्मद रफ़ी के, सबके गाने गाता हूँ, हेमंत दा के, सो आई ट्राई, जसजीत सिंह के, दैट आई टू यू नो चूज़ दैट ऑल द सिंगर्स ऑफ द गुड ओल्ड ईयर्स आई शुड रिप्रेजेंट एंड आई शुड ब्रिंग देम टू द ऑडियंस। ओके सर, ऑडियंस ने बहुत इंजॉय किया, बट इसके अलावा ये एक स्पेशल कॉज के लिए भी था, अगर आप उसके बारे में बता दें, जो डोनेशन जा रहा है वुमेन्स के लिए, उसके बारे में थोड़ा अगर बता सकें। जी हाँ, पिछले 30-40 सालों से हमारी कंपनी जो है वो विडोज़ जो ओल्ड एज होम है उसको सपोर्ट कर रही है, और हम जो है यू नो हम उनको जो है फ्री होम्योपैथिक ट्रीटमेंट दे रहे हैं पिछले 30 साल से। मैं देख रहा हूँ कि उनके जो अभी नंबर हैं वो कम हो रहे हैं क्योंकि उनकी उम्र जो है बहुत बढ़ गई है, और काफ़ी सालों तक हम देखते हैं कि उनकी जो ट्रीटमेंट है वो एकदम से यू नो फ्री हो। हमारे डॉक्टर वहाँ जाते हैं, उनको ट्रीट करते हैं और दवाई भी फ्री देते हैं। मुझे याद है कि एक 100 साल से ऊपर एक लेडी थी और वो नीचे भी नहीं चल सकती थी, तो हमारे डॉक्टर ऊपर गए और उनको ठीक किया और वो फिर बहुत खुशी तरह से जी। तो आई थिंक दीज आर द काइंड ऑफ मेमरीज दैट आई हैव ऑफ दी ओल्ड एज होम, और बहुत खुशी होती है कि वो बाहर आते हैं यहाँ पे, मैं उनके लिए गाता हूँ, वो नाचते हैं और दे एंजॉय द प्रोग्राम। इट्स अ वंडरफुल आउटिंग फॉर देम एज वेल एंड इट्स अ वेरी गुड कॉज एंड यू नो वी आर एबल टू कलेक्ट यू नो इनफ मनी टू इम्प्रूव देयर लाइफ, दैट्स व्हाट इज इम्पोर्टेंट। ओके सर, एज वी ऑल नो दैट यू आर मल्टी टैलेंटेड, यू आर अ पेंटर, यू आर अ सिंगर, यू आर अ डॉक्टर, इज इट वन थिंग यू लाइक टू एक्सप्लोर फ्रॉम यू, इज इट एनी वन थिंग? जस्ट लिव लाइफ टू द फुलेस्ट। Okay, so no matter what you do, just live life to the fullest. That's it. Okay, lastly, 10th season की अगर बात करें तो कुछ special होने वाला, अगर कुछ बता सके, reveal कर सके, because people are very excited. अभी तक मैंने सोचा नहीं है, normally I start after the 70s over, तो मैं उसके बारे में बाद में सोचूंगा और बाद में बताऊंगा. So, but it either may be best of 10, क्योंकि it's the 10th year, so maybe my last 9 years के songs I may collate together and put them together, or I may be think of something new. पर मैं चाहता हूँ कि मैं कुछ समय के बाद मैं एक गज़ल प्रोग्राम भी गाऊं। मैंने बहुत साल पहले एक छोटे ऑडियंस में 300-400 लोगों के सामने गज़ल प्रोग्राम गाया था, और मुझे गज़लें बहुत पसंद है एंड इट ऑल्सो चैलेंजेस मी, तो मैं चाहता हूँ कि मैं कम से कम एक प्रोग्राम, नॉट दिस वन,
बट एक और प्रोग्राम गज़लों का भी करूँ. थैंक यू सर. प्लेजर टॉकिंग टू यू. थैंक यू. लवली टॉकिंग.